फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब लोग कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे हैं, मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं आज फिर आ गई आपके पास एक वीडियो लेके, वो है स्नीजिंग वीडियो। तो आज करूँगी पेपर के साथ स्नीजिंग नोज विथ पेपर। ओके, तो कैसा लगता है मेरे वीडियो आप सब लोग ज़रूर कमेंट के द्वारा मुझे बताएंगे। ओके, तो स्टार्ट करती हूँ, आप सब लोग देखते रहिए। पेपर लेती हूँ। देखते हूँ, पहली बार तो मैंने पार्ट 1 किया। पार्ट 1 के जो स्नीजिंग हुआ 6 स्नीजिंग हुआ, तो मैं आज ट्राई करूँगी उससे ज़्यादा। देखते हैं कितना कर सकती हूँ। आप सब लोग प्लीज़ कमेंट कीजिए हैं। ओके, कमेंट करेंगे वीडियो के बाद जो मैं कितना स्नीजिंग किया। ओके, आप लोग काउंट कीजिए प्लीज़, इट इज़ फनी वीडियो। ओके, स्टार्ट करती हूँ। पहले इस नक से 6 से ज़्यादा करूँगी। 10, 12, 15 कितना होगा मुझे मालूम नहीं, लेकिन 6 से ज़्यादा करूँगी। ओके, ज़्यादा होगा तब चलूँगी। वन हुआ। टू हुआ। थ्री हुआ। आँख में पानी आ गए। फोर हुआ। 5, 6, 7, 6 से ज़्यादा हो गया। 8, 9,
10। और करूँगी। इलेवन, 12, 15 के बाद छोड़ूंगी। 13, 14, 15 हो गया। और एक करूँगी। बहुत मज़ा आ गया, बहुत अच्छा लगता है स्नीजिंग के बाद ना, बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, कितना स्नीजिंग किया कमेंट के द्वारा बताइए। ओके, तो आज यहीं पे रखते हो। अच्छा लगे तो सपोर्ट कीजिए और खुश रहिए। फिर मिलूँगी कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, ऑल द बेस्ट फ्रेंड, बाय।